खाने में नमक तेज हो जाने पर शौहर ने अपनी अच्छी भली बीवी को खरी खरी सुना दी और बगैर खाना खाए ऑफिस चला गया। बीवी ने कई फोन किए, बहुत कोशिश की मनाने की, लेकिन उसने फोन ना उठाया और मैसेज करके बोला मीटिंग में हूं, डिस्टर्ब ना करो। बेचारी बीवी दिल दिल में सोचने लगी और रोने लगी कि हमारे रिश्ते से बढ़कर हो गई ऑफिस की मीटिंग। उसने शाम को दोबारा फोन किया तो शौहर ने फोन उठा लिया और गुस्से से बोला कि हाँ बोलो। तो बोली मुझे अकेले घुटन महसूस हो रही है, हो सके तो आज घर जल्दी आ जाए। तो शौहर बोला ज्यादा ड्रामे ना कर, अपने वक्त पर ही आऊंगा, और ये कहकर उसने फोन कट कर दिया। रात को जब शौहर घर आया तो उसने देखा बीवी सो चुकी थी।